हमारे घरों में लाइट खराब होती है, स्विच बोर्ड खराब होता है, तो सुधारने के लिए कोई इलेक्ट्रीशियन नहीं मिलता। एसी, कूलर, रेफ्रिजरेटर या ऐसी कोई भी चीज खराब होती है तो इन्हें सुधारने के लिए कोई टेक्नीशियन नहीं मिलता। पानी का नल या शावर खराब हो जाए तो इन्हें सुधारने के लिए कोई प्लम्बर नहीं मिलता। लेकिन अब आसान है, आप अपने स्मार्टफोन में प्ले स्टोर पर जाइए और होम सर्व ऐप डाउनलोड कीजिए। वहां आपकी इन सारी समस्याओं का समाधान है। जैसे कूलर खराब हो जाए तो होम अप्लायंसेस में जाइए, कूलर को सिलेक्ट कीजिए और फिर बुक कीजिए। होमसर द्वारा एक सर्विस पार्टनर कुछ ही समय में आएगा और कम से कम चार्ज पर आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर जाएगा।